वॉशिंग मशीन में क्या होता है, जो फिल्टर होता है वॉशिंग मशीन का, ये ख़राब हो जाता है। आपको दिखाता हूँ, ये देखो यार पूरा फिल्टर ब्लॉक हो गया और मिट्टी देखो कितनी बुरी तरीके से फिल्टर में मिट्टी जम गई, मतलब पूरा बंद हो गया एकदम, ब्लॉकेज बहुत तगड़ी है। देखो क्लीन होने की चांस नहीं है, इतना गंदा है। तो हम क्या काम करेंगे, उस टाइम पे नया फिल्टर लगाते हैं। नया फिल्टर लगाने के लिए आपको कुछ भी नहीं करना, दिखाना भाई, ऐसे फिल्टर के लॉक को पुश करना है, दबाना है, फिर यहाँ पर ला के रखना है और इस तरीके से आपको बिठा देना है। हमारा एक फ़िल्टर लग गया, इसी तरीके से दूसरा फ़िल्टर लगाना है। और ये फ़िल्टर जो है मार्केट में आपको 100 से 150 रुपये में इजीली अवेलेबल हो जाता है। ये देखिए हमने अपने हाथ से खुद ही अपनी मशीन के फ़िल्टर को चेंज कर दिया है।